साला 2 दिन से दारू नहीं पिया, इतनी से आवाज आ रहा है मालिक, ओ मालिक, जिंदा हो कि चल बस, बताओ। साला हिरिया झिरिया के भेजले बानी, अभी लोग कोनो खबर ही नहीं। एक बोतल रहे पता नहीं के चलत केने बा। ये वो मेहरारू साला कुपातर मिलल बिया, लुका छुपा के ले आके धरत नहीं, पता ना कहाँ कहाँ फेंक दे दिया कि क्या कर दिया। खलिया घर में लोगत नहीं। अरे देखो ये दिन बर्थडे, बताओ बोतल बदल के रखे के पड़ता है तब पहचान लेते सूंघ के। प्योर महुआ बा शाहपुर गए रही तब बिनावा के यहाँ से ले रही बात ना मेरे वादा किया था हितावा के दीदिया, होली में हमको दिया ना वादा। काका काहे काका का उल्का हो? अरे का कही, 2 दिन से दारू ना पीनी है, साला किडनी से आवाज आवता है। किडनी से आवाज? हमारा तो नहीं छावत। है ने अभी ना बुझाई। बोलत कुछ नहीं है। कहा तो मालिक, अच्छा ए मालिक, हाँ जिंदा माने कि चल गुलो, बताओ। किडनिया बोलत है? किडनी से आवाज आवता है। दारू न पियल है तो हिरिया झिरिया पिरिया के भेजले बानी झारखंड, कनिया कि चल जा अपर इंडिया से अच्छा साहेबगंज ए ना माथा भी भागलपुर से तिरपति, अब बाद में बस मिर्जा चौकी क्या कुल तू बोला तर हमारा बुझाते नहीं के झारखंड जब जाए के बड़वे तो आ रहा सीधे बस खुले ले रांची उतार दी हो जाले लेके चल आई भोरे। कोने के दारू ठीक नहीं खे। और तो केने के दारू ठीक बा? बिहार के सटले बा मिर्जा चौकी। अच्छा और जे दारू देसी दारू मिलल, देसी दारू माने पिए में ई बताओ, घर के ऊपर है छत रहे तो है चिड़ै चुरुंग पे पतई लौके लागल, छत उत कुली कबार कुबूर के बेच देल, ईटा फीटा कुली है छड़ लौकता है देखत है कुली असही कुली कबार के तू बेच देल। मेरा दू बाल बच्चा भागिए गुदसो ना रहो, 4 हाली तू चोली बेच देल, 2 नए साड़ी बनारसी बेच देल, अलमीरा है देखत है मैं सामान लदाई रहत रहे लइकवन के हमार भतीजवन के उहो कुली तू बेच देल। अभी तारा किडनिया में से आवाज आवत है। तारा का पता? ई घर ना हो, ई स्वर्ग हो। मने है स्वर्ग है, पिलर तिलर कुल है ढह गई है। बताओ मैं है आके रही पर गिर के मैं टूर चार देल पिलर तिलर। अरे एक दिन का भइल कि लड़ गई। हाँ तो पियाला में मने हाथी कपार पर चढ़ी तो फिर तो रोजो के नु किन लेबे है। बावा लंगावा लड़ा है, बावा लंगावा। अच्छा है देख लो, मिस्त्री कहलो कि बाबू साहब गोड़ लगता नहीं। मने होली आइल बा आई फागुन में करे के साली समझ के ही चला पिटाई ना नु लगल है। देखो हमार माथा मत खराब करो। मने हम माथा खराब करते नहीं। हम माथा मत खराब करो। तो तोहिनो हमनी है तो खतर की किडनी से हमारा आवाज आवता। एगो हमर सोहतिया बहुजन तरह का कहता का फोन करू काल तो कहता भाई रे, तो हाँ हम कहनी का हरे आ तो
जैसे दिल टूटेला नु कोनो लड़की जब छोड़े लिसो तो दिल कहेला कि टूट गया टूट गया टूट गया, तो आँखिया रोए लागेला है। वो सही दरुइया नहीं पियत नु, तो भाई रे दिल कहता नहीं मिला नहीं मिला नहीं मिला। का नहीं मिला? मने दारू नहीं मिला नहीं उहे मने तोहरो हो गई का बीमारी? मजाक समझ ले बड़ो, मजाक। हम मजाक थोड़ी ना करते, मने तू कला है कि मने किडनिया से आवाज आवता, वो कहते कि हमारे दिल से आवाज आवता, मने तो हम में क्या करी? हम तो मने सुननी है तो उन्हें कहनी है, तू नहीं कहता कि किडनी में हमार बोलता। अरे बदमाश, किडनी हमार बोलतिया, हम कहत है देखत है पेपर ऊपर कुल सजावल रहला कुल कुल है देखत है ईटा पीटा कुल कबा के बेच देलो। अभी तारा किडनी में से आवाज आवता, फेंकत रहे कर कीमत बुझत रह। मने सोना चांदी थोड़ी ना हो। हमार बाबा माटी ले रहन बरहपुर से, बरहपुर सिंह जी तक के माटी के ही बनावल बा भर के। आओ तारा के दारू पी के छुआ तर तू, हम तो नहीं पियल है। अरे तो ये हमर घर है नु, हम बेची चाहे छुई चाहे भागे, जैसे हमर माथा मत खराब करो। चलो तो बदमाश कहीं के भागे न, तो हम वहीं कह देते नहीं, उठा कर वहीं फेंक दे दहिया पर, बस पता चल जाए। इहो हिलते बा, माथा खराब करे चलो। हाँ तो चलिए पर लाइन मरबा तक प्रणाम। हम राइटर टिंकू बाबा अब तमाम लोग के प्रणाम करतनी, अपन दुलार प्यार ऐसे ही बनौले रखी और लाइक करी कमेंट करी बताई कॉमेडी कैसा लागल है। हमनी के कॉमेडी एक खातिर बनौनी है जा कि बिहार में दारू शराब बंदी के बावजूद भी कुछ लोग लुका छुपा के चोरी छुपे चाहे जैसे भी दारू के इस्तेमाल करत था, और वो इस्तेमाल से उ लोग पे असर जौन पड़े के वो तो स्वास्थ्य के रूप में पड़ते बा, लेकिन जौन आवे वाला पीढ़ी बा उ लोग के बाल बच्चा जैसे है छोट छोट हमनी के साथ ही एगो बच्चा बा, ये बच्चा पे का गुजरी ये सोची सब है, ध्यान दी कि यह बच्चा के पढ़ाई लिखाई ओकरा पे पैसा खर्चा करी। वो दारू के जगह पे जौन हम रोज़ दारू इस्तेमाल करत तनी, जौन 2000-4000 के दारू हम बर्बाद करत तनी, वो 2-4 हज़ार अपन लड़का पे डाल के ओकर फ्यूचर बनाई। और दारू के यूज ना करके सरकार के जो मुहिम बा बिहार नशा मुक्त बिहार ओकरा के रूरा आगे बढ़ाई। एकरा का मद्देनजर रखते हुए हमनी के ई एपिसोड के बनौनी है जा। रूरा सब के कैसा लागल ई कमेंट में जरूर बताई। आगे हमारे चाचा होते हैं भाई लोग, ई दारू ना हो, ई मद हो, मद। यही बहाने 2 घूंट पी लेनी है ताकि रोज सबनी के समझ में आवत है कि दारू हो। आ दारू जैसे भी हो जितना जल्दी होके बिहार में बंद बा, हम चाहतनी पूरा भारतवर्ष में बंद हो जाए। एक खातिर रोज सबनी से निवेदन बा, हाथ जोड़ के माने 10 अंगुरी जोड़ के रोज सबनी स्वस्थ से बिहार रहो, स्वस्थ बिहार भारत रहो। हमनी के चाहतनी जा कि दारू बंद होखो, नशा मुक्त भारत, स्वच्छ भारत स्वस्थ अभियान चालू रहे। यह बोल के हमनी के रोज सबनी से प्रणाम। फिर मिला।